ओह, ये रहे पोकोयो और उसके दोस्त। ऐसा लगता है ये सभी मिलकर एक इमारत खड़ी कर रहे हैं। नमस्ते पोकोयो। नमस्ते। नमस्ते एली। नमस्ते पेटो। पर क्या ये इमारत तो लहराने लगी है? अरे रे रे रे। कमाल का कैच पकड़ा एली। वैसे आज सभी मिलकर इस इमारत को खड़ी करने में लगे हैं। पेटो, क्या हुआ पेटो? ओह, ये पेटो को क्या हो गया पोकोयो? ये अजीब सी आवाजें क्यों निकाल रहा है? पोकोयो, देखो तो। क्या आप में से कोई पोकोयो और बाकी सबको बताएगा कि पेटो को हुआ क्या है? हिचकी आ रही है। बिल्कुल सही, पेटो को हिचकी आ रही है। हिचकी। ओ, फिक्र मत करो पेटो, हिचकी आना कोई बड़ी बात नहीं है। पर हाँ, ये परेशान जरूर करती हैं। क्या तुम अपनी हिचकियों से छुटकारा पाना चाहते हो पेटो? क्यों ना हम सब मिलके पेटो की हिचकियां बंद करने का कोई तरीका निकालें। सोचो सोचो, सब सोचो। ओह, लगता है एली को कोई तरकीब सूझी है। ओह, ये एली क्या कर रही है? ओह, एली चाहती है कि पेटो सांस को रोक कर रखे। तरकीब बुरी नहीं है एली, क्या तुम आजमाना चाहोगे पेटो? ठीक है पेटो, 3 की गिनती पर लंबी सांस खींचो और रोको। 1, 2, 3। बहुत बढ़िया पेटो, ये जरूर काम करेगा। पेटो, बताओ तो, क्या आप सब ठीक है? ओहो, वैसे ये तरकीब थी तो अच्छी। ओह, तुम्हें भी कोई तरकीब सूझी है पोकोयो? अच्छा, तुम भी बताओ। ओह, ये पोकोयो कर क्या रहा है? अरे गिर जाओगे, ये क्या हरकत है? शैतानी बाद में, पहले पेटो के बारे में सोचो। ओह अच्छा, समझ गया। तुम्हारा मतलब है कि सिर के बल खड़े होने से पेटो की हिचकियां बंद हो जाएंगी। वैसे तुम क्या सोचते हो पेटो? क्या आजमाना चाहोगे? ठीक है, पर पेटो जरा ध्यान से। मेरे ख्याल से इस बार ये काम कर गया। अरे वाह, शाबाश पोकोयो। ओह नहीं, वैसे ये तरकीब भी मुझे अच्छी तो लगी थी पोकोयो। ये क्या एली, तुम सोचती हो कि एक पैर पे कूदने से हिचकियां बंद हो जाएंगी? क्या सोचती हो पेटो? ये कुछ अटपटा सा है, पर कुछ कह नहीं सकते। वैसे पेटो को ठीक करने के लिए सभी को एक पैर पर कूदना चाहिए। ये तो एक मजेदार खेल लग रहा है। काश मैं भी तुम्हारे साथ इसे खेल पाता, पर फिर कभी। अभी तो पेटो को ठीक होना चाहिए बस। वैसे अच्छी बात है कि कोशिश तो की। अब ये पोकोयो क्या करने लग गया? अच्छा, ये सांस भी रोक रहा है, सिर के बल भी खड़ा हो रहा है और एक पैर पर कूद भी रहा है, सब एक साथ। क्या सोचते हो पेटो? हाँ, कोशिश के अलावा कोई रास्ता भी तो नहीं। जरा नजदीक आओ पोकोयो। जब तक पेटो ये कर रहा है, मैं तुम्हें बताता हूँ कि आखिर हिचकी कैसे रुक सकती है। पर ये एक सरप्राइज है जो पेटो को नहीं पता। हिचकी बंद करने का एक तरीका है। कोई उसके पीछे जाओ और अचानक से उसे कहो, बॉ। ना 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 ना, वापस आओ, वापस आओ। पेटो को पता नहीं चलना चाहिए कि तुम उसे डराने वाले हो। ये चौंकाने वाला होना चाहिए। ओह छुपना, ये एक बढ़िया तरकीब है पोकोयो।
ये मेरे दिमाग में क्यों नहीं आया? खैर, मेरे पास एक दूसरी तरकीब है। क्यों ना आप सभी पोकोयो और एली की पेटो को डराने में मदद करें? चलो सब मिलकर बोलेंगे बू मेरे 3 गिनने के बाद। तैयार रहिएगा। 1 2 3। ओ, इस बू ने इसे डराया तो नहीं, पर इसने हमारी इमारत को जरूर लहरा दिया है। पेटो के ठीक पीछे। पेटो जरा संभल कर। पेटो, तुम्हें चोट तो नहीं आई ना? तुम ठीक हो? हिचकी बंद हो गई। ये काम कर गया। चौंकाने की वजह से पेटो की हिचकियां बंद हो गईं। बहुत अच्छा लगा। सभी ने मिलकर काम किया। बहुत खूब पोकोयो, बहुत खूब हिचकियों। बाय बाय। ओह, ये मुझे हिचकी क्यों आने लगी? चलिए फिर मिलेंगे। नमस्ते पोकोयो। नमस्ते पेटो। नमस्ते। क्या आज तुम पिकनिक जा रहे हो? एली। ओह अच्छा, ये बढ़िया रहेगा। एली को पिकनिक जाना अच्छा लगता है। अरे बाबा रे, एली कुछ अलग सी लग रही है कि नहीं? हाँ, ध्यान से देखो। हाँ एली, कुछ तो है जो आज तुम कुछ अलग सी दिख रही हो। क्या हुआ है? पोकोयो, क्या तुम पता लगा पाए? क्योंकि पेटो तो काफी डरा हुआ है शायद। और शायद एली भी गुस्सा है। क्या आप में से कोई एली को बताएगा उसमें आज क्या अलग दिख रहा है? हाँ, शीशा दिखाना अच्छा आइडिया है। एली खुद समझ जाएगी। एली के दाग है। अरे पर एली तो नाराज हो ही लगता है, या फिर परेशान खुद को ऐसे देखकर। ओ ओ ओ ओ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। लगता है तुम्हें कुछ दिक्कत हो, पर फिक्र मत करो मेरी दोस्त। पोकोयो, पेटो, एली से यूं दूर मत भागो। हाथियों के दाग आना कोई चिंता की बात नहीं है। हाँ, थोड़ा आराम करने पर एली ठीक हो जाएगी। बस इतनी सी बात है। हाँ, ये अच्छी बात है। एली कुछ आराम करे और पेटो और पोकोयो उसकी देखभाल। अब पर लगता है पोकोयो को कुछ सूझा है। वाह वाह। देखो एली, अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो तुम ये छोटी सी घंटी बजा सकती हो, ताकि पोकोयो और पेटो तुम्हारी मदद करने आ सकें। हाँ, एली को भी ये बात ठीक लगी है। ऐसे वो आराम भी कर लेगी और जब चाहिए तब मदद भी मिल जाएगी। ठीक है, फिर क्यों ना तुम अपनी पिकनिक के लिए निकल लो। हाँ, चलो पहुंच गए पिकनिक। अब खाना वाना खाएं। ओह सुनो, शायद एली को कुछ मदद चाहिए। अरे एली, धीरज रखो, तुम्हारे दोस्त आते ही होंगे। ओह, लगता है एली प्यासी है। चलो उसे जल्दी से पानी पिला दो पोकोयो। ये हुई ना बात। अब क्यों ना तुम निकल लो अपनी पिकनिक। ओह, फिर से बुलावा। अब की बार क्या चाहिए? ओह, इसे केसर का दूध चाहिए जिसमें आइसक्रीम डली हो और उस पर सजावट हुई हो। ठीक है। ये लो। शाबाश पोकोयो। ये लो एली, तुम्हारी फरमाइश।
फिर से घंटी की आवाज। अब क्या चाहिए एली? हाँ, अगर मैंने सही सुना है तो एली को शायद पानी का डिब्बा, एक स्केटबोर्ड, एक रेडियो, एक टेलीफोन और बहुत कुछ चाहिए। आहा, और देखो अच्छे दोस्त की तरह पोकोयो और पेटो ये सब जुटाने में भी लग गए। देखा एली, कितना प्यार करते हैं ये तुमसे। पर एली को शांति कहाँ? उसे शायद अब भी मस्ती सूझी है, फिर से घंटी बजाने लगी। ओह एली, मुझे लगता है तुम अब ठीक हो। क्या आप में से कोई एली को बता सकता है कि वो ठीक कैसे लग रही है? उसके दांत चले गए। बिल्कुल, इसके दांत गायब हो गए। दांत खत्म। लगता है ये थक गए हैं एली। दरअसल इन दोनों ने पूरा दिन तुम्हारी सेवा में लगा दिया था। अरे ये एली कहाँ जा रही है? हाँ, अब लगता है हमारे दोस्त आखिरकार पिकनिक मनाएंगे। और मुझे तो खुशी है कि एली भी साथ है, क्यों है ना? बहुत खूब पिकनिक और बहुत खूब पोकोयो। बाय बाय, फिर मिलेंगे। देखो तो, पोकोयो, पेटो और एली इमारत बना रहे हैं। बारी बारी से ब्लॉक्स को एक के ऊपर एक रख रहे हैं। नमस्ते दोस्तों। नमस्ते। लगता है ये गिरने वाला है। बच गए, माफ करना। वाह, इसकी लंबाई तो देखो। बहुत खूब पोकोयो। अब पेटो, तुम्हारी बारी। क्या बात पेटो, क्या तरकीब है। पोकोयो की बारी हो गई, पेटो की बारी भी हो गई। तो अब किसकी बारी बची है? क्या तुम में से कोई पोकोयो को बताएगा अब किसकी बारी है? एली, अब एली की बारी है। एली इतनी खुश। वाह एली वाह। अरे नहीं। हे भगवान, ये तो काफी बड़ी छींक थी, है ना? ये हुई ना बात। चलो इमारत को फिर से बनाते हैं। तो अब पहली बारी है पेटो की। बहुत बढ़िया पेटो। अब बारी है एली की। ध्यान से एली, गिराना नहीं। एली, अरे बाबा रे, नहीं, लगता है एली फिर से छींकने वाली है। अरे नहीं। ओह, पेटो को तो गुस्सा आ गया। चलो कोई नहीं, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। फिर चलें। अब पेटो,
पेटो एली को दिखा रहा है कि ये कैसे करना है। अरे ये तुमने क्या किया एली? पेटो, पेटो। आखिर ये पेटो कहाँ गया? क्या तुम्हें दिख रहा है पोकोयो? पेटो। तुमने ढूंढ निकाला उसे, बहुत अच्छे। वाह मेरे मेहनती दोस्तों, फिर से कोशिश। ये हुई ना बात। तुम्हारी बारी पेटो। क्या हुआ? क्या सोच रहे हो? पेटो। हाँ। हे भगवान, बेचारा पेटो। क्या तुम ठीक हो पेटो? ओह पेटो, इतना गुस्सा करने की क्या जरूरत है? पर पेटो, एली जान करके तो नहीं छींक रही है। इंसान और हाथी अपनी छींक पर काबू नहीं रख पाते हैं। ये कभी कभी आ ही जाती है। लगता है पोकोयो मदद करना चाह रहा है। ये बहुत अच्छी बात है पोकोयो। मुझे नहीं लगता एली की तबीयत कुछ ठीक है। तो शायद एली अभी खेलना नहीं चाह रही। वैसे सोचो तो कि अगर ये सही नहीं है तो इसे कहाँ होना चाहिए? क्या आप में से कोई बताएगा कि एली को ठीक होने कहाँ जाना चाहिए? बिस्तर पे। बिल्कुल सही, एली को बिस्तर में जाना चाहिए। अगर तुम्हें सर्दी लग रही है तो तुम्हें बिस्तर पर आराम करना चाहिए। शायद अगर एली थोड़ी सी नींद ले ले तो वो बेहतर महसूस करेगी। बाय बाय। बिल्कुल। अब तुम अपनी इमारत बना सकते हो बिना किसी छींक के डर के। ओहो, लगता है एली की सर्दी पेटो को भी लग गई। संभल के पोकोयो, कहीं तुम्हें भी ना लग जाए। चलो अभी के लिए अलविदा दोस्तों, फिर मिलेंगे जल्दी ही। कितनी सुंदर शाम है ये। सभी सितारे चमकते हुए टिमटिमा रहे हैं। अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आप इनकी आवाज भी सुन पाएंगे। आप समझे मैं क्या कह रहा हूं? हाँ। और हर कोई अब सोने की तैयारी में है। लूला और पेटो, और वो देखो उधर पोकोयो और एली भी है। नमस्ते पोकोयो, नमस्ते एली। नमस्ते। लगता है ये दोनों भी अब सोने जा रहे हैं, शायद तारों की टिमटिमाती आवाज से। ओहो, ये तो अच्छी आवाज नहीं लगती। ये तो एक तारा नीचे आता हुआ दिख रहा है। ये तो काफी अजीब है। पोकोयो, एली, क्या तुम जानते हो ये क्या है? आप सब क्या सोचते हैं? क्या आप पोकोयो और एली को बता सकते हैं कि ये क्या है? ये एक तारा है, तारा। एली को ये तारा बहुत अच्छा लगा। देखो वो उसके साथ डांस भी करने लगी है। ओह, बहुत बढ़िया एली। पर ये तारा गिरने... हाँ, ये खूबसूरत है एली, पर ये तारा तो आसमान में रहता है। देखो तो। एली तो इस वक्त तारे के साथ डांस करने में काफी खोई हुई है। एली, क्या तुम सुन रही हो? एली, हमारे छोटे पोकोयो को बात समझ आ गई।
और वो यही एली को समझा रहा है कि ये तारा आसमान में रहता है। पर एली नहीं सुनने वाली। ओह, लगता है पोकोयो ने एली को इस बार गुस्से में भी समझाया है। अरे ये क्या, एली तो फिर चल पड़ी तारे के साथ। ओहो पोकोयो, हमें एली को पकड़ना होगा ताकि हम उसे इस तारे के बारे में बता सकें। अरे कहां गई? ये रही यहां। एली रुको तो। ओहो, वो एक तरकीब है। शायद पेटो ने एली को देखा हो। पेटो, एली, पेटो को तो नहीं पता। अब क्या करेंगे पोकोयो? दिमाग लगाओ। हाँ, एली जहां छुपी हुई है वो ऐसी जगह है जहां पोकोयो उसे ढूंढ न सके, वो दिखाई न दे। क्या कोई पोकोयो को बता सकता है एली कहां है? पेड़ के ऊपर। एली इतनी जिद अच्छी नहीं, तारे को वापस जाने दो। अरे फिर से पेड़ पर मत जा बैठना। ओहो, ओ बेचारी छोटी सी सोती चिड़िया, इसे क्या हो गया? तुम सो क्यों नहीं रही हो? क्या हुआ है तुम्हें? मुझे लगता है छोटी सी सोती चिड़िया चमचमाते तारे नहीं होने से रात में सो नहीं पा रही है। मुझे लगता है इन चमचमाते तारों के नहीं होने से सभी को सोने में दिक्कत आ रही है एली। मुझे लगता है एली इस तारे के साथ कुछ और देर रहना चाहती है। ओह शुक्रिया एली, ये अच्छी बात है। अब हम इसे वापस ऊपर कैसे भेजें? ओह हाँ, वैमूश सही है। हमें पता है एली, तुम दुखी हो अपने प्यारे तारे के जाने से, पर उसकी असली जगह तो वही है, आसमान। पोकोयो और पेटो उसे वहीं ले जा रहे हैं। ओ, संभल कर। हाँ, ये यहीं पर था। कमाल कर दिया सभी ने। और अब दुनिया के सभी लोग इस तारे के मजे लेंगे तुम्हारे साथ साथ। है ना ये अच्छी बात एली? इस बात पर तो तुम्हें खुश होना चाहिए। बहुत खूब एली, और बहुत खूब पोकोयो। अब सब अच्छी तरह से सो जाओ, जल्दी मिलेंगे। यहाँ हैं आप। देखें तो आज हमारे यहाँ क्या बन रहा है। इतनी सुंदर लंबी इमारत बनाने से मजेदार और क्या होगा। हेलो पोकोयो। हाँ, और उसे बनाकर तोड़ना भी। आज किसी दोस्त को बुलाने के लिए बड़ा अच्छा दिन नहीं है पोकोयो, क्या कहते हो? सही कहा पोकोयो, चलो अपने प्यारे दोस्त एली को बुलाया जाए। हैं? अब समझा, ऐसी उछल कूद और ये तो रही। तो तुम एली की नकल कर रहे हो। वैसे मुझे लगता है तुमने जो अपने दोस्त के आने से पहले सब कुछ फैला दिया है, क्यों ना उसे समेट कर रूम को साफ कर लिया जाए। क्या हुआ, सफाई करना पसंद नहीं? अरे
देखो एक झाड़ू। ये एक जादुई झाड़ू भी हो सकती है। झाड़ू। ये तो हमारे काफी काम आ सकती है ना पोकोयो? पर क्या तुम्हें इसका इस्तेमाल करना आता है? पोकोयो, मुझे पक्का यकीन है तुम्हारे दिमाग में कुछ तो खुराफात चल रही है ना? अरे कहाँ चल दिए? पर क्या तुम्हें इसका इस्तेमाल करना आता है? क्या बात है पोकोयो। वैसे इस्तेमाल का ये तरीका तो मैंने नहीं सोचा था, पर मानना पड़ेगा ये मजेदार तो लग रहा है। क्या आप लोगों को पता है पोकोयो की झाड़ू क्या बन गई है? बिल्कुल सही, पोकोयो की जादुई झाड़ू बनी है एक घोड़ा। प्यारा न्यारा पोकोयो। हाँ, मैं समझ गया, घुड़सवार पोकोयो। बहुत अच्छे। हाँ जी, बहुत बढ़िया। पर असल में अब क्या? वाह, ये आया हमारा जांबाज खिलाड़ी। तो अब तुम खेल रहे हो आइस हॉकी और ये झाड़ू है तुम्हारी हॉकी स्टिक। मेरा भी बचपन से ये पसंदीदा खेल रहा है। निशाना तैयार। पोकोयो ने शॉट मारा और ये शानदार गोल। पोकोयो, ये बहुत ही शानदार था पोकोयो। पर अरे सुनो तो। ओह हाँ भाई, वाह। क्या आप में से कोई बता सकता है पोकोयो की ये जादुई झाड़ू अब क्या बन गई है? तालियां तालियां, पोकोयो द रॉक स्टार। वाह, ये तो वाकई काबिले तारीफ था। और वो जो तुम इधर उधर कूदे भागे, यहाँ वहाँ डांस किया और सब ब्लॉक्स जोश जोश में गिर गए। यूं ही आखिरकार तुम बैठ गए। ये थोड़ी अटपटी बात है। मैं सोचता था झाड़ू जगह को साफ सुथरा बनाती हैं, मगर इससे मुझे याद आया, शायद हम किसी चीज की तैयारी कर रहे थे, है ना? ओह हाँ, याद आया। कोई तो यहाँ खेलने आने वाला था। अब वो कौन था? क्या कोई पोकोयो को बता सकता है कौन आने वाला है? बिल्कुल सही, एली यहाँ कभी भी आ सकती है। हमें घर की सफाई करनी होगी, वो भी जल्दी। मैंने कहा हमें एली के आने से पहले सफाई करनी होगी। अब शांत हो जाओ पोकोयो, 1 मिनट सोच के देखो। पोकोयो, माफ करना पर ये अभी वक्त नहीं है। ओ समझ गया। पोकोयो अपने घोड़े और अपनी हॉकी स्टिक और शोरदार गिटार की मदद से सफाई कर रहा है। क्या गजब की सोच है। कितनी झटपट से सफाई भी हो गई। पोकोयो के लिए तालियां। मजे मजे में करो तो सफाई कितनी फटाफट हो जाती है ना पोकोयो? और एली के आने से पहले आज का दिन पोकोयो के लिए काफी रोमांचक रहा, जिसमें ये सीखने को मिला कि जरा सी सूझबूझ के साथ सफाई करना मजेदार हो जाता है। और ये देखकर लगता है अभी तो और मजे करने हैं। अलविदा दोस्तों, फिर मिलेंगे।